रात 2 से 3 बजे अगर अचानक कुत्तों के रोने या भौंकने की आवाज आए तो ये 5 गलती भूल से भी मत करना। नंबर 1, खिड़की के पास जाने की गलती मत करना। कुत्ते जो देख रहे हैं वो तुम्हें शायद दिख जाए, और जो दिख गया वो पीछा नहीं छोड़ता। नंबर 2, अगर सारे कुत्ते एक साथ एक ही दिशा में देखने लगें, उस तरफ एक कदम भी मत बढ़ाना, क्योंकि वो कोई इंसान नहीं होता और उसके पास लौटने का रास्ता नहीं होता। नंबर 3, अगर किसी एक कुत्ते की आवाज अचानक इंसानी रोने जैसी लगने लगे तो घर की सारी लाइट बंद कर दो और बिल्कुल चुप रहो, क्योंकि कुछ चीजें आवाज से नहीं, ध्यान से ताकतवर होती हैं। नंबर 4, अगर तुम्हारा पालतू कुत्ता दरवाजे की तरफ देखकर कांपने लगे तो समझ जाना वो तुम्हें नहीं देख रहा, वो तुम्हारे पीछे खड़े किसी को पहचान रहा है। नंबर 5, और अगर कुत्ते लगातार 7 मिनट तक एक ही ओर रोते रहें तो ये मत समझना कि कोई आत्मा बाहर है। वो अब सिर्फ पास नहीं,